अस्सलाम वालेकुम सारे व्यूअर्स को मेरी तरफ से सलाम। जैसा कि मैं आज बताने जा रहा हूँ एक तितर का सर्दी का खुराक जो आप लोगों को देना है, और तितर उन पे इंशाल्लाह बहुत मस्त होगा और मस्ती करेगा और डरेगा भी नहीं। तो आप लोगों ने सबसे पहले तितर को टाइम देना पड़ता है। तितर को जो है 1-2 घंटा अपने साथ रखें और उनको घुमाएं, उनको प्यार दें और उनका ख्याल रखें अच्छी तरह से। तो तितर आपको जो है समझेगा कि ये मेरा मालिक है, ये मेरा साथी है। तो जानवर है और ये परिंदे बहुत प्यार से समझते हैं। इनको प्यार दें, वक्त दें और इनके साथ वक्त बिताएं तो ये बहुत ही आपको प्यार करेंगे सबसे ज़्यादा। ये इंसानों की तरह नहीं होते जो कहीं कहीं मोड़ पे धोखा दे जाते हैं। इंसान को जितना प्यार करो तो कई इंसान ऐसे हैं जो छोड़ के जाते हैं वक्त आने पर, लेकिन ये ऐसे नहीं है। इनको जितना प्यार दोगे उतना ही आपके साथ सेफ रहेंगे। तो जैसा कि ये मेरा तितर है देसी, तो इनको मैंने बचपन से पाला है और इनको मैं क्या खुराक देते आया हूँ। तो आप लोगों को सबसे पहले 1 किलो दूध लेना है और उस दूध को उबालना है किसी सिलेंडर पे, किसी गैस पे, जहाँ जो भी है। तो 1 किलो दूध उनको उबालें और 1 किलो बाजरा उस पे डालें। जब तक वो बाजरा और दूध आपस में मिक्स हो ना जाए तो दूध का जो दूध होगा वो बिल्कुल बाजरे से मिल जाएगा। तो फिर आप लोगों ने उन्हें निकालना है और फिर देसी अंडा जो होता है वो आप लोगों ने 1 किलो पे 3 या 4 अंडे मिक्स करने हैं। मिक्स करके फिर आपको क्या करना है, उन बाजरों को धूप में रख देना है। तब तक धूप में रखना है जब तक वो सूख न जाए। सूखने के बाद फिर आपने थोड़ा थोड़ा वो तितर को देना है। सर्दी में ये मस्त खुराक है और तितर सेहतमंद भी रहेगा और मस्ती भी करेगा, आपका कहना भी मानेगा, आपके साथ सेट भी हो जाएगा। तो हर हाल में वो तितर अच्छा रहेगा। तो आपको अगर ये वीडियो मेरा पसंद आया है तो मुझे फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं और भी ऐसे वीडियो अच्छे अच्छे आपके लिए बनाता रहूं। जज़ाकल्लाह। तो ये मेरा तितर है, आप लोग देखें, ये कहीं भी तरह डरता नहीं मुझसे। ये देखो, तो आपका तितर भी ऐसे ही रहेगा।